Hare
Hail the Bhagavad Gita. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya. Param Chaiva Narottamam. Devim Saraswatim Vyasam. Tato Jayamudhirayet. Shavatreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavate Uttama Shloke Bhakte Bhavati Naishike. Jnanavirandasya Jnananjana Shalakaya Saksharadmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namah Shri Chaitanya Manobhishtam Sthapitam Yena Bhutale Yam Rupa Padamayam Dadadi Swapadantikam Vandeham Shri Gurav Shri Yudhavada Kamalam Shri Gurun Vaishnavamsa Shri Rupam Sakrajatam Saganaraganathanvitam Tamsadivam Sadvaitam Savadutam Harijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sagana Lalita Shri Vishakamitam Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swaminipi Namah Namaste Saraswate Devi Gauravani Pracharini Nirvishesha Shunyavadi Ascyatta Desha Tarini Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhakti Siddhanta Saraswati Niti Nami Srivarshavanvi Devi Laitaya Kripabdhe Krishna Sambandha Vijnana Aine Prabhave Namaha Madhulya Uchara Premanya Shri Rupanuga Bhaktida Shri Gaura Karuna Shakti Vigrahaya Namostate Namaste Gauravani Srimurte Dinatarini Rupanuga Viruddhapa Siddhanta Dvantaharini Namo Gaura Kishoraya Sakshad Vairagya Murte Vipralambara Sambhote Adam Budayate Namaha Namo Bhakti Vinodaya Sachidananda Namine Gaura Shakti Sarupaya Rupanugavarayate Gauravirbhavabhumestva Nirdeshta Sajjana Priyaha Krishtavasarubhavamashri Jagannathayate Namaha Vancha Kalpadarubhyascha Nipasindubhyayevacha Paditanam Pavanebhyo Krishtavibhyo Namo Namaha Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pudayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratvishe Namaha Panjadatvātmakam krishnam, vasvarupakam, vaktavadāram vaktākhyam, namāmi bhaktasaktikam, he krishnā krunāsam, dīnabandha ujirakpatir, gopesha gopika khanta, nādā khanta namostute, jaitām saratar pangar, māmanda mater gati, matsarvasvāpadām bhojo, nādā madana mohanam, Divyat Vindaranya Kalpatramadha Srimad Ratnagada Simhasanastha Srimad Radha Srila Govinda Devo Vrashtrali Visevimahanastalam Sriman Rasarasarambhi Amshivata Tatastita Prashambhena Saner Gopi Upinata Hushriyasana Tapta Kanchana Goram Radhe Vrindavaneshwari Vishavanasute Devi Namami Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara
श्रीवासादि गौर भक्तवृंद हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा हरे रामा राम रामा हरे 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 कृष्णा। आज शरद पूर्णिमा है, शारदीय रास, भगवान श्री कृष्ण अश्विन मास के पूर्णिमा आखिरी दिन में उन्होंने ये रास रचाया था। इस रास को महारास भी कहा जाता है। भागवत में जिस रास लीला का वर्णन है पांच अध्यायों में, वही रास है आज का दिन का रास। वैसे वसंत ऋतु में भी भगवान रास करते हैं, इसको वसंत रास कहा जाता है। इसका वर्णन अन्य शास्त्रों में हुआ है, लेकिन भागवत में जिसका वर्णन हुआ वो आज का दिन जो भगवान ने रास किया था उसका। तो महारास का अर्थ क्या है? महारास का अर्थ ये है जिसमें भगवान श्री कृष्ण अन्य गोपियों को भी साथ में लेके रास करते हैं। कौन है अन्य गोपियां? जिनको गोपी जन्म प्राप्त हुआ है, साधन सिद्ध गोपियां, ऋषिचरी गोपियां, श्रुतिचरी गोपियां, ऐसे गोपियां जो भगवान श्री कृष्ण के नित्य पार्षद के रूप में नहीं है। वो नित्य पार्षद के रूप की गोपियां हैं वो श्रीमती राधा रानी के काय व्यूह स्वरूप है, उनके शरीर के विस्तार है। उन गोपियों को सीधा भगवान श्री कृष्ण गोलोक वृंदावन धाम से लेके आते हैं और रास करते हैं। वो नित्य रास वसंत रास होता है, लेकिन शारदीय रास की जो आज का दिन भगवान सभी जीवों को साथ में लेते हैं, सभी गोपियों को साथ में लेके रास करते हैं, रास में प्रवेश। ये बड़ा बड़ा उत्सव है, क्योंकि जिस रास लीला में भाग लेने के लिए गोपियों ने पिछले जन्म में अनेकों तपस्या किया और गोपियों की पच्चिन्नों में भगवान श्री कृष्ण का आराधना किया, उनको आज रास में प्रवेश प्राप्त हुआ। इसलिए कहा गया है रम्या त्रिजुपासना व्रजवधु वर्गे नमा कल्पिता। चैतन्य महाप्रभु ने हमको कौन सी उपासना दी है? रम्या त्रिजुपासना, वो उपासना जो गोपियों के पच्चिन्नों में चल के जैसे गोपियों ने उपासना किया उसी प्रकार हमको भी उपासना करना है, उस विधि को चैतन्य महाप्रभु ने हमको दिया। तो गोपियों ने कैसे उपासना किया तो जानना चाहिए। आराध्य भगवान ब्रजेहतने तद्दाम वृंदावन, हम आराधना किसका करते हैं? भगवान श्री कृष्ण करते हैं। कौन से कृष्ण का? तद्दाम वृंदावन, ब्रज के कृष्ण का आराधना करते हैं। कैसे आराधना करेंगे? वृंदावन में रहने वाले कृष्ण का आराधना करते हैं, लेकिन कैसे आराधना करेंगे? रम्या कुजदुपासना व्रजवधु वर्गे नमा कल्पिता। जो व्रजवधु ने जिस मार्ग में वो चले हैं उनकी पच्चिन्नों में चलना। तो व्रजवधु कौन से मार्ग में चले? रास लीला में आज इस अध्याय प्राप्त होता है। भागवत में पांच गीत है जिसको भागवत के पांच प्राण माना है। जैसे हमारे अंदर भी पांच प्राण होता है, प्राणवायु होता है, प्राण अपान अवधान समय समान वयान, उसी प्रकार भागवत में पांच गीत है। पहला वेणु गीत, वेणु गीत के बाद आता है प्रणय गीत, प्रणय गीत और गोपी गीत, प्रणय गीत गोपी, तीसरा गोपी गीत, चौथा है युगल गीत और पांचवा है भ्रमर गीत। ये पांच गीत जो है भागवत के गीतों में प्रार्थनाओं में पांच वायु के रूप में माना गया। अगर भागवत एक पुरुष और परम पुरुष भगवान श्री कृष्ण ही है, इस हमारे अंदर ये पांच वायु है जिसके वजह से पूरा शरीर चलता है, चलायमान होता है। उसी प्रकार भगवान श्री कृष्ण के पांच वायु है, भागवत रूपी कृष्ण का ये पांच वायु। और एक प्रकार की मान्यता है ये पांच अध्याय दसवां स्कंद का 29, 30, 31, 32, 37, ये पांच अध्याय जो है वो भी भागवत के पांच प्राण माने गए। और एक मान्यता है भागवत जो है भगवान श्री कृष्ण का स्वरूप है। यदि यो प्रथमो द्वितीयो
भगवान श्री कृष्ण के चरण कमल है दो स्कंद, प्रथम दो स्कंद, तृतीय तुर्यो कथितो यदूर। तीसरा और चौथा जो है स्कंद भगवान की दो जांघों के समान है। नाविस्तता पंचम एव षष्ठो, नाभि जो है पंचवा पांचवा स्कंद है। भुजांतरम दौर्युगलम तथान्यो, जो दोनों भुजाओं के बीच में वक्षस्थल है वो छठा स्कंद है, और दोनों भुजाएं हैं वो सातवां और आठवां स्कंद है। राजन नवमो यदि वो भागवत का जो नवा स्कंद जो है वो भगवान श्री कृष्ण का कंठ, और दसवां स्कंद क्या है भगवान का मुखारविंदम, मुखारविंदम दशमं प्रफुल्लम। एकादश ग्यारहवां स्कंद क्या है केस, माथा फोरहेड। शिरोपि द्वादश एव भाति, बारहवां स्कंद जो है भगवान का सर है। पहला दो स्कंद क्या है चरण, और तीसरा चौथा और पांचवा नाभि, छठा सात आउट आठ नौ और मुख दस, माथा ग्यारह, सर बारह। तो इस प्रकार भागवत का स्वरूप नमामि देवं करुणा निधानम, भगवान जो है करुणा का निधान है। लेकिन कृष्ण करुणा सिंधु है ना, कृष्ण कौन है, हे कृष्ण करुणा सिंधु, आपको प्यास लगा है सिंधु सागर के पास, बोले चाहो पानी पियो, हो सकता है पी सकते, प्यास बुझेगा। इससे भगवान करुणा सिंधु होने पर भी कोई काम का नहीं करुणा। इससे भगवान ने क्या किया, तमाल वर्णम सुहितावतारम, भजामहे भागवत स्वरूप, वही कृष्ण का जो स्वरूप है जब भागवत स्वरूप में प्रकट होता है उसको हम पान कर सकते हैं। भागवत के अंदर जो रस है उसको पान कर सकते हैं, क्यों, वास्तविक करुणा जो है भगवान श्री कृष्ण ने भागवत में रखा। तो भागवत में दर्शन करोगे क्या दर्शन करना चाहिए, कृष्ण का दर्शन करना चाहिए। अभी कृष्ण का दर्शन करना है, जैसे आपने कहा उसको देखा, देखा क्या, देख के आया। एक व्यक्ति को देखने का अर्थ क्या है, किसको देखा आपने, उसका हाथ को देखा है, उसके पैर को देखा है, उसका फेस, उसका फेस। कोई आपका फोटो दो, किसका फोटो दोगे, हाथ का तो ना, हाथ भी तुम्हारा है ना, चेहरे का एक क्यों देते हो, पहचान चेहरे से होता है, पहचान हाथ से नहीं होता, पैर से नहीं होता। तो इसी प्रकार भागवत का चेहरा क्या है, भागवत रूपी कृष्ण का चेहरा क्या है, अगर मान लो किसी का चेहरा देखा, उसमें सबसे आकर्षण करने वाला कौन सा चीज होता है, स्माइल, मुस्कुराहट, ठीक है। वो चेहरा क्या फायदा दर्शन करने का, जो स्माइल ही नहीं है, रोता हुआ चेहरा, अच्छा रे क्या नहीं। वैसे ही भागवत अगर कृष्ण है, अगर कृष्ण ही भागवत है, तो भागवत कृष्ण का जो मुख है, भागवत का जो मुख है वो दसवां स्कंद है। तो कृष्ण का मुख में अगर सबसे मनोहर मुस्कुराहट है तो भागवत का दसवां स्कंद का मुस्कुराहट कौन सा है, ये पांच अध्याय, यानी भागवत रूपी कृष्ण का मुस्कुराहट है पांच अध्याय, रास पंच अध्याय। रास पंच अध्याय बड़ा सुंदर सुंदर श्लोक है, उसके अंदर पहला अध्याय 29वां अध्याय में आपको प्रणय गीत प्राप्त होता है, और 32वां अध्याय में आपको कौन सा गीत प्राप्त होता है, 31वां अध्याय गोपी गीत प्राप्त होता है, गोपियों का गीत प्राप्त। ये दो गीत जो है बड़ा, ये पांच अध्याय में दो गीत आता है। 21वां अध्याय में आपको वेणु गीत आता है, 35वां अध्याय में क्या आता है, भ्रमर गीत नहीं, युगल गीत आता है, आगे भ्रमर गीत आता है, उद्धव संदेश, उद्धव जी जाते हैं ना तब भ्रमर गीत, भ्रमर को देख के भ्रमर गीत, ऐसे पांच गीत है। नाम बताए पांच गीतों का, वेणु गीत, प्रणय गीत, गोपी गीत, युगल गीत, भ्रमर गीत। अच्छा कुछ कुछ तो याद रहे, ये पांच गीत है। वैसे भी ये 29वां अध्याय
का प्रारंभ हो रहा है, बड़ा प्रसिद्ध श्लोक से। और वो श्लोक तो याद होना चाहिए, जैसे भागवत का प्रथम श्लोक बड़ा प्रसिद्ध है, याद रहना चाहिए। उसी प्रकार भगवद्गीता का पहला श्लोक तो कम से कम याद होना चाहिए, रामायण का पहला श्लोक तो याद होना चाहिए। उसी प्रकार भागवत का 29वां अध्याय का पहला श्लोक बादरायण रुवाच, बादरायण का कौन, व्यासदेव के पुत्र सुखदेव गोस्वामी, वो कहते हैं भगवान पिता रात्रि शारदोत्पुल्ल मल्लिका दीक्षारंतुम मनसश्चक्रे युगमायामुपाश्रितः। भगवान पिता रात्रि, बड़ा सुंदर श्लोक है। इसके अंदर सुखदेव गोस्वामी कृष्ण के नर्वसनेस व्यक्त करते हैं। नर्वसनेस को क्या बोलेंगे हिंदी में, नर्वस होता है कोई इंटरव्यू देने गया, घबराहट, नर्वसनेस होता है। दीक्षा का इंटरव्यू होता है ना, उस समय महाराज जी बुलाते हैं दीक्षा के लिए, कोई इंटरव्यू ले रहा है, हड़बड़ा होता है। अभी कृष्ण का इंटरव्यू होने वाले गोपियों के साथ हड़बड़ाव तो टेंशन में आ गए, हड़बड़ा होते क्या ऐसा है ना, कोई एक लड़का वो एक लड़की से मिलने जाता है, उससे पहले तो हड़बड़ा उठ होता है, तो क्या बात कर, वो तैयारी करता है ना। उस समय कोई ना कोई साथ में होना चाहिए, आश्वासन, चिंता हो तो मैं हूँ, कॉन्फिडेंस देने वाला होना चाहिए। अभी कृष्ण सोच रहे कौन देगा मुझे कॉन्फिडेंस, कौन देगा मुझे कॉन्फिडेंस, क्योंकि कृष्ण ने क्या कहा, परित्राण है साधु ना विनाश है दुष्कृता में, धर्म संस्थापनार्थ है, धर्म की स्थापना करने के लिए आया हूँ। गीता में भगवान ने कहा धर्म की संस्था, अभी करने क्या वाले अभी, हाँ अविवाहित गोपियां, अविवाहित गोपियां, एक नहीं दो नहीं, बाप रे बाप, करोड़ों के साथ विराज करने वाले हैं। अभी उसका हड़बड़ाहट हो रहा है, मैं क्या करूँ अभी, और गोपियों के बिना जी नहीं सकता, रास के बिना जी नहीं सकता, और जिसके लिए मेरी युवावस्था है, मेरी किशोरावस्था है, ईश्वरम साफल्यम, किशोर अवस्था की सावलता कब होगी, तो रास होगा तभी होगा, नहीं तो क्या फायदा भगवान होने का भी, ऐसा उनकी मन मनोभावना है। तब सुखदेव गोस्वामी वर्णन करते भगवान अपि, अपि शब्द बहुत महत्वपूर्ण है, भगवान है वो, आत्मा राम है, ऐसा कौन सा चीज है भगवान के पास नहीं है, सारे आनंद से परिपूर्ण है। अपि होने पर भी तारात्रि ही, रात्रि का समय था, आज के रात्रि का समय है, अभी सुबह है लेकिन रात्रि का समय आएगा, वो टाइम में शाम के समय प्रणय गीत का चर्चा करेंगे। भगवान पिता रात्रि ही शारदोत्पुल्ल मल्लिका, शरद ऋतु, शरद ऋतु में कोई मल्लिका मोगरा पुष्प शरद ऋतु में नहीं आता है। आपने कभी देखा मोगरा कब आता है, गर्मी के मौसम में आता है, शरद ऋतु में कभी मल्लिगे पुष्प नहीं आता, मल्लिका कहते मोगरा, जैस्मिन इंग्लिश में कहते हैं, दक्षिण भारत में उसको मल्लिगे कहते हैं, इधर मोगरा कहते हो। मोगरा कब आता है, गर्मी के मौसम में आता है, ये ऋतु में मोगरा नहीं आता, लेकिन फिर भी शारदोत्पुल्ल मल्लिका वीक्षा रंतुम मनसश्चक्रे, वीक्षा रंतुम मनसश्चक्रे युगमायोपाशिता, भगवान स्वयं ने क्या किया, वो रात्रि को देखा, देख के अपने मन ही मन में निश्चय कर लिया, क्या निश्चय किया, रन तुम मैं भोगूंगा, आई एंजॉय। तो उसके लिए भगवान श्री कृष्ण क्या कहे, योग माया उपाश्रितः, योग माया का आश्रय ग्रहण किए, भगवान का आश्रय ग्रहण किया रहता सारे शक्तियां, लेकिन इधर भगवान ने क्या किया, किसका आश्रय ग्रहण किया, योग माया का आश्रय ग्रहण किया। क्योंकि जब कोई कितना ही महान व्यक्ति भी क्यों ना हो ना, जब वो हड़बड़ाहट में रहता है ना, नर्वसनेस होता है ना, टाइम में कोई ना कोई आश्रय की आवश्यकता होती है। भगवान अपी युग माया आश्रित, युग माया का आश्रय ग्रहण किए, क्योंकि अभी बड़ा नर्वसनेस है, धर्म संस्थापना का अर्थ है, धर्म की स्थापना करने के लिए आया हूँ, ये कौन सा धर्म की स्थापना कर रहा हूँ, इतने सारे लोगों के साथ डांस करने का कौन सा नियम कहता है, कौन सा शास्त्र कहता है,
अभी वो नर्वसनेस जो उससे उससे मुक्त होने के लिए भगवान श्री कृष्ण को माया का आश्रय ग्रहण किया। भगवान अभी इसलिए ये जो लीला है भगवान श्री कृष्ण ने किया आठवें साल की उम्र, एट ईयर ओल्ड, आठ साल, सात साल पूरा हो गया था भगवान श्री कृष्ण का। और उसके बाद वाला जो अमावस्या दीपावली है उस दिन भगवान श्री कृष्ण ने उपदेश दिया था किनको, पिताजी को, ये क्या कर रहे हो भैया, ऐसा नाटक क्या कर रहे हो, इसका पूजा करो, इसका पूजा करो, बहुत सारा उपदेश दिया। अगला दिन सारे लोगों ने कहा कृष्ण जो तुम कह रहे हो बराबर है, चलो हम क्या करेंगे, गोवर्धन पूजा करेंगे। दीपावली के अगले दिन गोवर्धन पूजा हुआ, खूब धूमधाम से गोवर्धन पूजा हुआ प्रतिपदा के दिन। द्वितीय के दिन आया, क्रोध आया, किसको, इंद्र को बहुत क्रोध आया, अच्छा ऐसा है क्या, संवर्तक तुम जाओ, आने के लिए टाइम लगा। तृतीय के दिन यानी दीपावली का अगले दिन का अगले दिन का अगले दिन क्या हुआ, भगवान श्री कृष्ण ने गोवर्धन को उठाया। गोवर्धन पूजा के दिन भगवान ने गोवर्धन ही उठाया था, उस दिन पूजा हुआ, उठाने का कार्य कब हुआ, तीसरा तृतीय को हुआ, दिवाली के दिन के अगले दिन गोवर्धन उठाया, उसके अगले दिन द्वितीय प्रतिपदा का द्वितीय, तृतीय के दिन उठाया, तो नौ दिन तक उठाया। कौन सा तृतीय आया, तृतीय से नवमी, नौ दिन हुआ ना, नवमी तक हुआ। उसके अगले दिन सभी लोगों ने क्या किया, गुणगान किया कृष्ण का, नंद महाराज ने बुला के देखा, सब लोगों ने बोला नंद महाराज को आपका पुत्र लगता है कि कोई देवता है, कोई साधारण नहीं हो है, वो लगता है साक्षात भगवान है, नंद करके तो अच्छा आदमी कहा था। नंद महाराज ने कहा आपको कोई इधर काम धंधा नहीं किया, जाओ हिटलास, भगवान को कोई और काम नहीं है, मेरा ही घर मिला है खाने के लिए। उसके बाद जो द्वितीय जो हुए गोवर्धन का अगला दिन जो है भाई दूज, वो लीला हुआ लेकिन वर्णन नहीं। तो एकादशी के दिन आया इंद्र, दशमी के दिन ये सब चर्चा हुआ, एकादशी के दिन क्या हुआ, इंद्र आके दंडवत की शरणागत, एकादशी की याद रखना चाहिए, दिवाली के बाद वाला एकादशी होता है उस दिन इंद्र का शरणागति हो। तो भगवान ने भगवान को इंद्र इंद्र तो प्रदान किया, इंद्र ने इंद्र को भगवान ने अपने वापस दे दिया। उसके अगला दिन जो है वरुण उपास के द्वारा द्वादशी के दिन सुबह सुबह उठ के भगवान नंद महाराज स्नान करने के, वैसे वापस पूर्णिमा आई, पूर्णिमा के समय में सभी ब्रजवासियों को वैकुंठ दर्शन कराया। ये सब लीला चलते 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 ये सातवां साल के बाद ये सब लीला हुआ। आठवां जन्माष्टमी यानी आठवां साल हुआ कृष्ण का। जन्माष्टमी होने के बाद आज के दिन यानी आठवां साल का जन्माष्टमी के बाद वाला दिन का ये लीला है। तो भगवान श्री कृष्ण के भगवान पिता रात्रि ही, रात्रि ही शब्द बहुत महत्वपूर्ण शब्द है। इधर कृष्ण के मन में क्या अभी आज ही आया मैं भोगू गोपियों को, नहीं, गोपियों को भोगो करके गोपियों के साथ रास करो करके कृष्ण का इच्छा बहुत पहले से था। उन्होंने आश्वासन दिया था गोपियों को, क्या दिया था, आने वाली रात्रियों में आपकी इच्छा पूरा करूंगा, कब, जब चीरण किया था, उसे प्लानिंग चल रहा था, प्लानिंग अभी थोड़े होता जाए तो विषयां पुंसा संगस तेज हो जाए बहुत ध्यान होता है, प्लानिंग होता है, वो ध्याय तो विषयां कृष्ण के लिए गोपियां विषय, और कौन विषय, और कोई विषय तो है उनके लिए, गोपियों से बढ़कर कोई विषय हो सकता है कृष्ण के लिए, उनके प्राण है, तो ध्यान करते आ रहे करते आ रहे। तो वो जो चीज है कि मैं जो ध्यान कर रहा हूं या जो कार्य सोच रहा हूं मैं करूंगा, ध्यान हमारे मन में जो प्लानिंग है वो प्लान करते करते जब मैं करूंगा, इसके लिए आपको कोई ना कोई उद्दीपन की आवश्यकता है। ऐसे मन में कृष्ण का हमेशा 2400 घंटा गोपियों का स्मरण और किसका स्मरण है, लेकिन आज के दिन ऐसा हुआ, उद्दीपन हुआ, उद्दीपन प्रकट हुआ उनके सामने। क्या था उद्दीपन, रात्रि, रात का समय था, इसलिए शरद पूर्णिमा का जो रात है, शरद पूर्णिमा का चंद्र है, रस शास्त्रों में वर्णन हुआ है अनेकों अनेकों पूर्णिमा के, लेकिन शरद ऋतु का जो पूर्णिमा है वो चंद्र का जो विशेषता अलग होता है। चंद्र सारे प्रकार की कलाओं को युक्त होकर प्रकट होता है,
उनका जो अखंड मंडल, उनका चंद्र का जो चंद्र मंडल जो है वो उनकी सारी सुंदरता को प्रकाशित करता है। केवल रासपंचत्याई में नहीं बल्कि अन्य भौतिक रसशास्त्रों में भी जब भी रास का वर्णन होना है, कोई भी माधुरी का वर्णन करना है, तो किसी का तुलना भी करना है शरद ऋतु के चंद्रमा, पूर्ण चंद्रमा के साथ ही तुलना किया जाता है। अभी चंद्रमा, रात्रि और चंद्र, और तीसरा कौन है? गोपियां। ये तीन उद्दीपन के कारण बने, और वृंदावन धाम एक तरीके से बताइए चौथा वृंदावन धाम जो धाम है। तो तत् भगवान पिता रात्रि ही, तो रात्रि शब्द के ऊपर वर्णन आ रहा है कि भगवान श्री कृष्ण ने देखा, रात्रि को देखे। ये बड़ा उपयुक्त समय है, रास करने के लिए बहुत उपयुक्त समय है। विचार किया, अभी गोपियों का दर्शन करना चाहता हूँ मित्रों से, और अपने कानों से गोपियों के मधुर वचन श्रवण करना चाहता हूँ। मेरे सारे इंद्रियों को संतुष्ट करने वाले प्रपंच में अगर कोई है तो गोपियां हैं, उनके अलावा और कोई है ही नहीं। मन ही मन में सोच रहे, और ये रात्रि जो है, मैंने प्रतिज्ञा भी किया था ना गोपियों को, विचार किया क्या प्रतिज्ञा किया था कि आने वाले रात्रियों में आप सबको संतुष्ट करूंगा। चिरण लीला के समय में कृष्ण ने सोचा, मैंने प्रतिज्ञा लिया था, क्या प्रतिज्ञा लिया था, मैं आने वाले रात्रियों में आप सबको संतुष्ट करूंगा। अभी ये रात्रि आया है, इसलिए रात के समय जब सारे प्रकार की रात्रि के अधिष्ठा देवता सभी उपस्थित हो गए, आज के दिन श्री बलदेव विद्याभूषण को कहते हैं रात्रि ही शब्द का अर्थ ये है, एक एक रात्रि के एक एक विभाग होता है, उस तो विभाग के अनेकों अनेकों अधिष्ठा देवियां होती हैं, और सारे देव उपस्थित हो गए कृष्ण की सेवा करने के लिए। और भी कहा गया है अन्य जगह, भगवान श्री कृष्ण का जो रास है वो रास ब्रह्मा जी का पूरा एक रात तक चला, फुल नाइट ऑफ ब्रह्मा, इतना लंबा समय तक चला। इसलिए रात्रि ही ये प्लूरल शब्द इस्तेमाल किया गया है। शारदोत्पल मल्लिका, वृंदावन धाम मल्लिका। ऐसे रात के समय शरद ऋतु में मल्लिगे पुष्प उगते नहीं है, और इतना भी नहीं, कमल के पुष्प जो है रात के समय खिलते हैं, लेकिन भी कमल का पुष्प खिल रहा था रात का समय, कृष्ण ने देखा है कमल का पुष्प, और सुंदर शीतल हवाएं बहते बहते आ रही है। कमल पुष्प के सुगंध को लेके भगवान के नासिका तक पहुंचे, भगवान ने सोचा बस अभी वृंदावन धाम अद्भुत जगह है, जहां प्रकृति विकृति हो जाता है। विकृति का अर्थ है विकृत हो गया, गड़बड़ हो गया। विकृति का और एक अर्थ है विशेष रूपेण कृति, एक विशेष कार्य करने के लिए सहयोग हो रहा है। ऐसे गोपियां अपनी कार्य करते, मैं अपने कार्य करता हूं, लेकिन आज कुछ स्पेशल कार्य करता है, क्योंकि अरे कमल जो है आज के समय खिल रहा है, इसका अर्थ प्रकृति भी आदेश दे रहा है। क्या आदेश दे रहा है? विकृत कार्य करो, कुछ गड़बड़ करो, आज सीधा मत रहना, क्योंकि सब गड़बड़ वाला काम है, गड़बड़ वाला काम करते हैं। कृष्ण को मन में उनको बहुत सारे इंडिकेशंस मिल रहा है अपने आप को, बस आज किसी ना किसी तरह इंद्रास करना है, कॉन्फिडेंस दिलाने वाले। उद्दीपन का अर्थ क्या है? कृष्ण को कॉन्फिडेंस दिलाने वाले कुछ तत्व थे। आगे तब ने स्मरण किया, भगवान पिता रात्रि शारदोत्पल मल्लिका वीक्षा। वीक्षा किसको दर्शन किया उन्होंने? मन ही मन में गोपियों को दर्शन किया, चंद्रमा को दर्शन किया, सबको देख दर्शन करते करते देखते देखते तो प्रेमे मनसश्चक्रे रंगम। तो कोई कह सकता है भगवान ने रास किया गोपियों को संतुष्ट करने के लिए, उन्होंने रास किया। वैसे भगवान तो आत्मा राम है, इससे उनको भोगने की आवश्यकता नहीं, लेकिन गोपियों ने इतना भक्ति की आराधना किया गोपियों के लिए, उन्हें ऐसा कर दिया। नहीं, रास भगवान गोपियों को संतुष्ट करने के लिए नहीं किया, मनसस चक्रे उन्होंने
चक्रे शब्द के द्वारा ये सूचित किया जा रहा है कि भगवान श्री कृष्ण ने क्या किया। कृष्ण ने उन्होंने संकल्प लिया, मैं करूंगा, निर्धारित किया, उन्होंने निश्चय किया। पहले कॉन्फिडेंस नहीं था तो नवीन निश्चय किया, मैं आई वॉन्ट टू एंजॉय। क्या उनको क्या कमी है? वो तो पूर्ण आनंद है, आनंद से परिपूर्ण है। फिर भी गोपियों का प्रेम ऐसा चीज है, आनंद से परिपूर्ण ब्रह्म भगवान जो है कृष्ण, वो भी लालायित हो जाते हैं। पहले श्लोक में गोपियों की जो प्रेम की महिमा है उसको सब वर्णन किया जा रहा है। कृष्ण संकल्प लेते हैं, नहीं आई वॉन्ट टू एंजॉय, उनके बिना मेरा जीवन कुछ नहीं है। आनंद है कहाँ? आनंद घन सोचते हैं कि आनंद है कहाँ? मनसस् चक्रे रंतुम, नहीं, कृष्ण ने संकल्प लिया, मन बना लिया। युग माया उपाशितः, युग माया उपाशितः, भगवान आत्माराम होने पर आत्मारामश्च मुनयो निर्ग्रंथा गुरुक्रमे कुर्वन्ति हेदिकं भक्तिम इत्थं भूतगणो हरि। इत्थं भूतगणो हरि, अनेक अनेक अद्भुत अद्भुत गुण है हरि में। उनमें से एक गुण ये है कि वो गोपियों के प्रेम के वशीभूत हो जाते हैं। इसलिए आत्माराम भी सोचते हैं, हम भी आत्माराम हैं, हमको तो कोई चीज की आवश्यकता नहीं है, भगवान भी आत्माराम है। ऐसा कौन सा गुण है जिसके वजह से भक्त लोग जो है भगवान श्री कृष्ण के प्रति आकृष्ट हो जाते हैं, भक्ति करने लग जाते हैं? ये गुण है क्योंकि भगवान आत्माराम होने पर भी वो गोपियों के प्रेम में लालायित हो जाते हैं। जैसे एक बच्चा रोता है हाँ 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 करके रोता है, उसी प्रकार भगवान अंदर ही अंदर रोते गोपियों का प्रेम को आस्वादन करने के विकास के लिए। आज उन्होंने निश्चय किया आज करूंगा। भगवान पूर्ण होने पर भी अपने आप को अपूर्ण अनुभव करते हैं, या पूर्णता को अनुभव कर रहे हैं। ऐसा नहीं कि अपूर्णता का अनुभव एक नाटक के रूप में कर रहे, नाटक नहीं है। जैसे दामोदर अष्टकल से आप जाएंगे, यशोदा भैया उसके पर आचार ने व्याख्या किया, यशोदा से डर गए भगवान, नहीं डर कर नाटक करते हैं, लीला है ना, लीला मतलब क्या है, नाटक नहीं है, डरे है, वो डर का अनुभव हो रहा है कृष्ण को, ऐसा नहीं कि नाटक कर रहे। उसी प्रकार इधर भगवान को ही इधर नाटक नहीं कर रहे, लीला का तो एक नाटक नहीं है, भगवान का नाटक भी एक असली होता है, सत्य होता है। इधर भगवान अपने कृष्ण को जो है कमी को महसूस कर रहे हैं, उस कमी को पूर्ण करने के लिए उनको रास करना है, और रास का आयोजन करना है तो एक ही व्यक्ति कर सकता है। कौन है वो? युगमाया। युगमाया जिनका आश्रय ले चुकी है पहले से, और कृष्ण उनका आश्रय ले रहे हैं। युगमाया कृष्ण की आश्रय ले चुकी है, जैसे घरों में दिखाई पड़ता है ना, पत्नी जो है विवाह के समय में पति का आश्रय लेती है, लेकिन जीवन भर कौन किसका आश्रय लेता सबको मालूम है। विवाह के समय ऐसा माता पिता बोलते कन्या को, बेटी जा, अभी तुम जा रही हो, तुम्हारा यही पति, पति देवी तुम्हारा भगवान है, सब कुछ है, इनका आश्रय में रहना, इनकी चित्र छाया में रहना, खाली बोलने के लिए होता है। उसके बाद कौन किसकी चित्र छाया में रहता, कौन किस पे लिया, वो तो भगवान ही जाने। इधर भगवान अभी जो जिन योगमाया ने कृष्ण का आश्रय लिया है, वही कृष्ण अभी योगमाया का आश्रय का योगमाया को आदेश दे सकते, आदेश नहीं दिया, आदेश नहीं दिया। जब बॉस होता है ना, जब अपना असिस्टेंट होता है, अपना जो नीचे जब उनका कोई असिस्टेंट होता है, लोअर लेवल का होता है, उसके पास जाके उसका आश्रय का ग्रहण करता है, वो टेंशन में। इसी प्रकार कृष्ण भी टेंशन में, युग माया का आश्रय ग्रहण के, युग माया उपाश्रितः, आश्रय आश्रितः शब्द नहीं, उपाश्रितः, उपा उपा शब्द के द्वारा मन आचार्य ने कहा कंप्लीट सरेंडर किया। उपा शब्द के द्वारा ही सूचित किया जा रहा है, थोड़ा बहुत ही आज के दिन आश्रय लेता, ऐसा नहीं, उपाश्रित पूर्ण आश्रय ग्रहण किया, कंप्लीट शरणागति, सर्वधर्मान् परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज, अहं त्वां सर्वपापेभ्यो मोक्षयिष्यामि वाचः।
कृष्ण ने सोचा मैं इस श्लोक का आज पालन करूंगा, सर्वधर्मान् परित्यज, सारे धर्मों को त्याग करो। ठीक है, किसी अविवाह स्त्री के साथ, एक के साथ या दो के साथ गलत बात है, अभी लाखों करोड़ों के साथ ये सर्वधर्मान् परित्यज सर्वधर्मान् परित्यज महावेकम शरण हो जा। अभी कृष्ण जो है युग माया, मैं आपके शरण ले रहा हूं क्योंकि सर्वधर्मान् परित्यज, आप ही कुछ कर सकते हो, आपके अलावा और कोई है ही नहीं मेरे लिए, अभी आप ही रास रचाओ, रास का आयोजन करो। फिर भी चंद्रमा दिखाई पड़ा, फिर भी सोच रहे थे लोग क्या बोलेंगे, तो भगवान ना, लोग क्या बोलेंगे, ठीक है क्या, ठीक है क्या। तदोडु राजा ककुवक्करैर्मुखं प्राच्छाविलिम्बन्नरुणेन संतमै सचार्ष्णीमुद्गातुच्छोमृजन् प्रियः प्रियाया इव दीर्घदर्शना। तदो उडु राजा, उडु का अर्थ नक्षत्र, नक्षत्रों का राजा कौन है, चंद्रमा, नक्षत्रों का राजा चंद्रमा, नक्षत्रों का राजा कृष्ण चंद्रमा को देखा। ककुव करेर्मुखम, ककुबः करेर्मुखम प्राच्या विलिम्पन अरुणेन संतमै, पूर्व दिशा में चंद्रमा का उदय होते हुए देखा, पूर्ण चंद्र है और चंद्रमा के कर हाथ कौन से, उनकी किरण, चंद्रमा की किरण चंद्रमा के हाथ है। तो कृष्ण ने देखा उनका हाथ कहाँ जा रहा है, ऐसा वो भी नहीं कहा, पश्चिम दिशा की अधिष्ठात देवी को आलिंगन कर रहा है। मनी मन में सोच रहे कृष्ण, रोज चंद्रमा का उदय होता है, इतने सारे पूर्णिमा है, आज ही आ गया है क्या ये चंद्रमा, ये चंद्र अपनी हाथों के द्वारा पश्चिम दिशा की जो अधिष्ठात देवी है उनको आलिंगन कर रहा है, और पश्चिम दिशा का अधिष्ठात देवता कौन है, इंद्र है, यानी इंद्र का पत्नी को आलिंगन कर रहा है, और चंद्र कौन है, मेरे पूर्वज है, मेरे पूर्वजों ने भी वही काम किया तो मैं भी करूंगा। हाँ, यदि दाचरति श्रेष्ठ, हाँ, जैसे जैसे श्रेष्ठ लोगों ने किया मैं भी करूंगा। प्राच्या विलंबन अरुणेन संतमै, अरुणेन संतमै, देखो चंद्रमा का शरद ऋतु के आज की रात के चंद्रमा का दर्शन करोगे, उनका जो आभा होती है उसको अरुणा, लाल लाल होता है, थोड़ा सा लाल रंग का होता है, ऐसा लगता है कि ये जो आलिंगन करके पश्चिम दिशा के अधिष्ठात देवी जो इंद्र की पत्नी है उनको आलिंगन करके, उनका जो कुमकुम है, उनके स्तनों का कुमकुम है, उनको अपने आलिंगन करके चंद्रमा को भी हो गया। सचार्ष्णी मुद्गा चुच्छो मृजन प्रियः प्रियाया इव दीर्घदर्शना, मैं चंद्रवंश में आ रहा हूं। और जिस प्रकार चंद्रमा ने अनेकों अनेकों समय की विरह के बाद जब अपने प्रिय को देखता है तुम्हें आलिंगन करता है, उसी प्रकार चंद्रमा अपने पत्निका दिशा की अधिष्ठात देवी इंद्र की जो पत्नी है उनको आलिंगन कर रहा है, तो मेरे में क्या समस्या है, मैं भी दूसरी की पत्नी को आलिंगन करूंगा, कोई समस्या नहीं है। उल्टा ये बात है कि जब तक मैं ये कार्य नहीं करूँ तब तक मेरे पूर्वजों ने जो स्टैंडर्ड सेटअप किया है वो पूर्ण नहीं हो पाएगा, कॉन्फिडेंस आ गया। बाद में कृष्ण ने दर्शन किया नीचे वृंदावन वन को दर्शन किया, दृष्ट्वा कुमुद्वन्दमकण्डमण्डलम् रमाननाभं नवकुङ्कुमारुणं वनं च तत्कोमलगोभिरञ्जितम् जगोकलां वामदृशा मनोरम। दृष्ट्वा कृष्ण ने देखा चंद्रमा को देखने के लिए, चंद्रमा का अखंड मंडलम, पूर्णिमा है, अखंडित हुआ, खंडित हुए अखंडित चंद्रमा है, अखंड मंडलम रमाननम नवकुमकुमारुनम रमाननाभम, रमा आनना, रमा का अनेक अर्थ है, एक ही श्रीमती राधा रानी का नाम रमा है,
गोपियां रमा है आनंदम। तो कृष्ण ने सोचा उनकी जो मुख है नव कुंकुमारुणम जो लक्ष्मी जी का जो मुखारविंद जो है वो उनकी जो प्रभा है वो कुंकुम के समान है, ऐसे जो गोपियां हैं उनको मैं आलिंगन करूंगा, ऐसे श्रीमती राधारानी हैं उनको मैं आलिंगन करूंगा। और खास करके वनम जगत कोमल गोभीरांजितम, वो चंद्रमा का प्रभा जो है वन में गिर के वो क्या हो रहा है, सारा जो वन है वृंदावन है ऐसे प्रज्वलित हुआ है, एकदम रास के लिए बहुत उचित स्थान हो गया है, ऐसा मन में निश्चय करते हुए भगवान श्री कृष्ण ने रास रचाने के लिए उन्हें क्या कहा, क्या कहा, जगो कलाम वाम दृशाम मनोहरम, जगो कलाम उन्हें बांसुरी बजाया, किसके लिए बजाया, वाम दृशाम मनोहरम, वाम दृशाम मतलब गोपियां जिनकी वाम अद्रिक जो तिरछी नजर से देखती हैं उन गोपियों को, वाम दृशाम मनोहरम को मन को हरने के लिए रखने के लिए भगवान ने बांसुरी बजाया। तो बांसुरी से कौन सा आवाज निकला, कौन सा शब्द निकला, उसके लिए हमारे आचार्यों ने बहुत सुंदर बात बताया, जगो बजाया, कौन सा बजाया आवाज निकला उनकी उनकी बांसुरी से, का ला, का और ला, वाम दृशाम का ला मा, वाम दृक का अर्थ है चंद्रमा, मनोहरम मन के अधिष्ठा देवता कौन है, चंद्र, अर्ध चंद्रकार म आता है, का ला म अम क्या होता है, तीनों सब मिला के क्लिम, जो ब्राह्मण दीक्षित है काम गायत्री मंत्र आखिरी मंत्र कौन सा है, किससे शुरू होता है, क्लिम, ये काम गायत्री गुप्त रूप में कहा, कृष्ण की बांसुरी जो निकला है वो काम गायत्री है, काम गायत्री का बीज है, पूरा मंत्र बोला नहीं जाता है, बीज को भी गुप्त रूप में कहा गया है, मनोहरम हरम मतलब सबको जोड़ने से, का ला मा हम इन सबको जोड़ो क्या होगा, और जैसे ये आवाज ये मधुर वेणु गीत, वेणु क्या बांसुरी करता क्या है, भगवान की जो मधुरिमा है स्वरूप की मधुरिमा है उसको शब्द रूप में कन्वर्ट करता है, काम गायत्री सातवा मंत्र ब्राह्मण दीक्षित जो लिए है, आगे जैसे मंत्र प्रवेश किया तो बांसुरी का आवाज प्रवेश किया, यानी भगवान श्री कृष्ण की मधुरिमा गोपियों के कान में प्रवेश किया, तो क्या हुआ, निशम्य गीतम तदनंगवर्धनम, तदनंगवर्धनम अनंग कर क्या है, प्रेम, कामदेव, कामदेव पहले गोपियों के हृदय में विराजमान हुए हैं, वर्धनम इतना तीव्र उत्कंठा कृष्ण से मिलने की इतना बढ़ गया गोपियों में, निशम्य गीतम ऐसे प्रेम था, ऐसा नहीं गोपियों को प्रेम नहीं था, जैसे भूख रहता है ऐसा नहीं भूख नहीं है, लेकिन सामने जब प्लेट दिखाई पड़ता है उस समय भूख क्या होता है, अभी रोक नहीं सकता, जब तक दिखता नहीं है तब तक रोक सकता है, बहुत नींद आ रहा है चलता है बिस्तर को देखा तो रहा नहीं जाता है कि, वैसे ही गोपियों के मन में कृष्ण प्रति काम था, हम लोग बोलते हैं कि गोपियों ने कृष्ण से प्रेम किया, कृष्ण प्रेम, वास्तविकता में गोपियों को कृष्ण के प्रति काम था, गोप्यत कामात भयात कमसो, भागवत उसका प्रमाण है, गोप्यत कामात आगे आगे श्लोक
गोपियों ने कृष्ण से काम किया, प्रेम प्रेम तो सभी लोगों ने किया, यशोदा ने किया, नंद महाराज ने भी किया, मधुमंगल ने भी किया, सभी लोग प्रेम किया। लेकिन काम गोपियों का कृष्ण की क्या था, काम ट्रांसेंडेंट, उसको काम का निशम्य गीतम तद अनंगवर्धनम, तद अनंगवर्धनम, गोपियों के हृदय में कृष्णपति जो पहले से काम था वो अभी रहा नहीं जा रहा है। व्रजस्त्रिय कृष्ण गृहीत मानसा, उनका मन जो है वो कृष्ण ग्राह उनको पकड़ लिया। ग्राह मतलब अनेकों अनेकों अर्थ हो सकता है, कि मगरमच्छ हो सकता है, ग्राह का ग्राहक का और एक अर्थ है जो ग्रहण करता है उसको ग्राहक कहा गया, भूत को भी ग्राहक कहा गया, क्योंकि भूत एक बार पकड़ लेता है ना, वैसे जिसको भूत पकड़ लिया, अभी गोपियों को क्या भूत पकड़ा है, कृष्ण भूत पकड़ा है। निशम्य गीतम, जब आप कोई लड़के लोग आते हैं यूथ प्रोग्राम में, घर में जाके कुछ समय के बाद घर वाले क्या बोलते, तुमको भूत पकड़ लिया है क्या, इसको अंजा के, हाँ यही से हालत है, लोग बोलते तुमको भूत पकड़ लिया, हमेशा कृष्ण भूत, हरे कृष्ण भूत, क्या है तुमको भूत पकड़ लिया। कृष्ण गृहीत मानसा, एक बार किसी को भूत पकड़ लेता है उसको मालूम नहीं वो क्या करता है, उसको कोई रोक नहीं सकता। व्रजस्त्रिया कृष्ण गृहीत मानसा, तो गोपियां मन ही मन में सोचने लगी, चोरी हुआ, चोरी हुआ, चोरी हो गया, बाकी लोगों ने कोई चोरी नहीं हुआ है, जब आपके घर में कोई चोर कुछ चोरी करके जाता है आप क्या करोगे, चोर को पकड़ने के लिए भागोगे, उससे भी कोई देखोगे नहीं, मैं क्या कर रहा हूँ क्या, कुछ भी नहीं देखोगे, कोई पुकारता है क्या, कहाँ जा रहा, कहाँ जा रहा, सब भाग, चोर को पकड़ना। गोपियों को ऐसा लगा अभी कृष्ण ने क्या किया, चोरी किया, वो चोर को पकड़े जाएंगे। और बांसुरी का आवाज गोपियों के कानों के द्वारा प्रवेश करते हुए उनके हृदय में प्रवेश किया, हृदय में प्रवेश किया। हर स्त्री का चार ऐसे बहुत बड़ी संपत्ति होती है, एक होता है लज्जा, लज्जा नाम संपत्ति। अभी तक वो लज्जा की वजह से कृष्ण मिलने के लिए आनाकानी कर रहे थे, सोच रहे करो करो। दूसरा भय था, समाज क्या सोचेगा। तीसरा विवेक था, मैं भरोसा नहीं कर सकती इस कृष्ण, कृष्ण बाहर से भी काला अंदर से भी काला, बहुत सुना उसके विषय में, थोड़ा सा विवेक था। चौथा क्या था, हम क्यों जाएंगे उनको आने, अहंकार था, गर्व था। ये चार चीजें हैं गोपियों को रोक रहा था कृष्ण मिलने के लिए, कृष्ण को मालूम था, इसलिए कृष्ण क्या किया, बांसुरी पे जाके उनके कानों के द्वारा वो बांसुरी का आवाज गया, चार चीजों को चुरा लिया। गोपियों ने क्या किया, ये कहां गया चोर, हमारा चार चीजों को चोर की चोरी करके चला गया, पीछे पीछे सब भागने। आज मुरन्योन्यमलो अलक्षणोद्यम जग मुहूर अन्योन्यम, भागने लगी, भागने लगी, अलक्षणोद्यमा नयत्र कांतो जवलोल कुंडला, नयत्र कांतः, यत्र कांतः, कहां कहां गई, कहां है कृष्ण करके भागते भागते कृष्ण मिलने गई। उनके आभूषण जो है कुंडल आगे पीछे घूम रहा था, उनके कंकण जो है उनका आवाज हो रहा था, उनके पायल थे वो आवाज कर रहा था, यानी वो चोर को गोपियों के बाह्य आभूषण के प्रति कोई आसक्ति नहीं था, उनका हृदय के आभूषण कोई उनको उनको ध्यान था, और कोई कह सकता है, सारे गोपियां भागते भागते कोई रोक नहीं पाया क्या उनको, कि पतियों ने नहीं रोका, उनके पिताओं ने नहीं रोका, उनके भाइयों ने नहीं रोका, रोकने का खूब प्रयास किया। लेकिन योगमाया ने क्या किया, माया से बने हुए जो शरीर है गोपियों का शरीर उनको दे दिया, जाओ मोह लेके जाओ, गोपियां कृष्ण ने। तीन श्लोकों में सुखदेव गोस्वामी वर्णन करते हैं गोपियों की आतुरता कैसी थी, कृष्ण मिलने की आतुरता। परिवेशयन्तयस्तहित्वा, कुछ गोपियां क्या कर रही थी,
अपने आप को परिवेशन मतलब ड्रेस पहनना। तो उस समय सुना ही पड़ा आधा ड्रेस पहन के भाग। तदित्वा पायंतः शिशून पयः, कुछ गोपियां अपनी बच्चों को दूध पिला रही, स्तन पान करा रही थी, तभी सुनाई पड़ा तो बच्चे को छोड़ के भागी। बच्चा कहाँ कहाँ करके रो रहा है। शुश्रूषयन्त पतिन काश्चित, बच्चे को दूध पिला के कुछ गोपियां जो है क्या कर रही थी, पतियों को परोस रही थी। हाँ, चावल दिया, हाँ अभी दाल अभी परोसने वाली है, आवाज सुनाई पड़ा करछी थोड़ा भाग। अष्टन्तो वास्य भोजनम्, अष्टन्तो पास्य भोजनम्, बीच में खा रही थी या कुछ खिला रही थी, बीच में छोड़ के भाग गई। लिम्पयन्त प्रमज्जन्तोऽन्याः, कुछ गोपियां क्या कर रही थी, लेपन कर रही थी, घर को साफ सफाई कर रही थी। कुछ गोपियां अपने आप को सजा रही थी, काजल लगा रही थी, ये कान में काजल लगा है भागे, दूसरा काजल नहीं। अंजन्त्यः काश्चलोचने, और कुछ गोपियां क्या कर रही थी, हड़बड़ी में नीचे का वस्त्र ऊपर, ऊपर का वस्त्र नीचे, इसको विभ्रम कहा गया है, संभ्रम सेव्यमान, संभ्रम में इस प्रकार होता है। तवार्यमाणा पतिः पितृपात्र बान्धवैः, गोविंदा प्रतात्मानो नान्यवर्तन्त मोहिता। रोकने के लिए बहुत प्रयास किया लेकिन रोक नहीं पाए। गोविंद अपहरत आत्मानः, आत्मा उनके सारे चेतना जो है गोविंद के द्वारा, कृष्ण के द्वारा अपहरण किया हुआ है, कृष्ण चुरा लिया। जिसका मन को कृष्ण चुरा लिया उनको कौन रोक सकता है, कोई नहीं रोक सकता, इम्पॉसिबल। अंतर्गृहगता काश्चित् गोप्यो लब्ध विनिर्गमाः, कृष्णं तद्भावयना युक्ता दद्योर्मिलितलोचना। कुछ गोपियां थी जिनको अपने पतियों ने बांध के रख दिया, गोपियां जा नहीं पाई। ये गोपियां कौन है उनके विषय में विस्तार से हम शाम को चर्चा करेंगे, लेकिन ध्यान रखना चाहिए। कुछ ऐसी गोपियां थी जब उन्होंने व्रत किया था, कात्यायनी व्रत किया था, कात्यायनी व्रत में सारे गोपियां सुबह सुबह गई यमुना में स्नान करके, ठंडी में स्नान करके कात्यायनी से सब लोग प्रार्थना कर रहे, सब लोग प्रार्थना कर रहे। एक गोपी ने दूसरे को पूछा क्या प्रार्थना किया, वो गोपी बोलती है किसी को बोलो मत, किसी को सीक्रेट पे, तब क्या बताओ, मैंने प्रार्थना किया मुझे कृष्ण को पति के रूप में चाहिए, कृष्ण पति के रूप में चाहिए। तो तुम्हें भी प्रार्थना किया, मैं भी वही प्रार्थना किया, हाँ किसी को बोलो मत। उसी टाइम और एक गोपी आगे पूछी से बताओ क्या प्रार्थना की था, तो देखो किसी को बोलो मत, हम दोनों ने यही प्रार्थना किया, किसी को तुमने भी ऐसे किया। लेकिन उस समय कुछ गोपियां थी आई थी, प्रार्थना जरूर की थी, लेकिन अभी राधारानी और नित्य सिद्ध गोपियां जो है उनका अनुगत्य नहीं किया था, उनका संगति प्राप्त नहीं किया था। वो गोपियां अंदर ही रहेगी, कहां कृष्ण के पास जाने का। अंतर्गत अंतर्गृहगता काश्चित, काश्चित मतलब कुछ गोपियां, वो कौन गोपियां है, ये गोपियां है जिनको अभी राधारानी और नित्य सिद्ध गोपियों का पूर्ण संगति प्राप्त नहीं हुआ है। गोप्यो लब्ध विनिर्गमा,
उनको उठा के खींच खींच घसीटते कमरे में बंद कर दिया, कमरे को लॉक कर दिया, अंदर जाके सो गई। सो गई मतलब लेटे हुए समय कृष्ण का विरह। विरामे कृष्णम तद्भावना भावना भावना युक्त दद्युर मिलित लोचना, मिलित लोचना आंखों को बंद कर दिया। क्या किया आंखों को, क्यों बंद किया? कृष्ण को हृदय में स्वीकार किया, कृष्ण उनके हृदय में प्रवेश किए। वो गोपियां जा नहीं पाए, कृष्ण उनके हृदय में प्रवेश किए और कृष्ण को अपने हृदय में आलिंगन किया। कृष्णम तद्भावनया युक्त, और ये जो गोपियां हैं अपने शरीर को त्याग कर दिया और पूर्ण तरीके से एक आध्यात्मिक शरीर को प्राप्त किया। और उस आध्यात्मिक शरीर में वो पहुंचे कहां? कृष्ण में, वंशीवट में। कृष्ण बांसु जो बजाया था आज के दिन वो वंशीवट में बजाया। उधर ये गोपियां कृष्ण से मिलने गए उधर आध्यात्मिक स्वरूप में। क्या पहले के गोपियों के आध्यात्मिक स्वरूप से ही था? इनको आध्यात्मिक स्वरूप प्राप्त हुआ, ये सबका एक साथ में हुआ नहीं। जैसे कोई राजा होता है, उनको आम खाना पसंद होता है, क्या करता है कोई उनका सेवक, आम का वृक्ष में जाके बहुत सारा आम को उठाता है, किचन में रखता है, और जैसे जैसे आम पकता है वैसे वैसे राजा को अर्पण करता है। वैसे ही योग माया ने क्या किया, सारे साधन सिद्ध गोपियों को इकट्ठा किया और जैसे जैसे उनका प्रेम पका और उचित समय आने पर योग माया ने कृष्ण को अर्पण कर दिया उस गोपी को। आम को पकाने के लिए क्या किस किस की आवश्यकता होती है? आम को गर्मी की आवश्यकता होती है? गर्मी की आवश्यकता होती है। वो कौन सा गर्मी है? विरह, विरह ताप। और विरह ताप ने इन गोपियों को ऐसा कृष्ण प्रेम हृदय में ऐसे पकाया ताकि वो योग्य होने पर वो कृष्ण मिलने। दुस्सह विरह दुस्सह प्रेष्ट विरह, दुस्सह प्रेष्ट विरह तीव्रता पादुता शुभा। इसका अगर साधारण सा अर्थ लेंगे, दुस्सह मतलब असहनीय, प्रेष्ट विरह कृष्ण के प्रति जो विरह है, ऐसा तीव्र ताप को उत्पन्न किया जिसके द्वारा धुता शुभा, गोपियों के हृदय में जितनी भी अशुभ है वो धुल गया। गोपियों के हृदय में कोई अशुभ है क्या? गोपियों की महिमा को सारा जगत को छुपा के रखने के लिए सुखदेव गोस्वामी ने ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया, दुस्सह प्रेष्ट विरह तीव्रता पादुता शुभा। यानी गोपियों ने तीव्र विरह को अनुभव कर किया, उससे उत्पन्न हुआ जो ताप है, उनसे उत्पन्न हुआ दुख जो है, क्या हुआ उनके सारा जो अशुभ है उसको धो रहा। अशुभ हो सकता है कि गोपियों के जीवन में? नहीं हो सकता। फिर भी दुथाशुभा क्यों लिखा? उसकी व्याख्यान करते हुए आचार्य ने कहा, दुथाशुभा का अर्थ क्या है? गोपियों ने ऐसा तीव्र विरह ताप को अनुभव किया, विरह दुख को अनुभव किया, उस दुख के सामने संसार का कोई दुख दुखी नहीं, यानी उतना भयानक सा दुख अनुभव किया। ध्यान प्राप्य अच्युता श्लेष, ध्यान कर रहे कृष्ण कहां भी बाह्य विरह है, अंतरंगिक मिलन है, तो अंतरंगिक मिलन के द्वारा निवृत्त क्षीण मंगला, क्षीण मंगला इस संसार में सबसे बड़ा सुख है, वो सुख भी तुच्छ है। किसके सामने? कृष्ण को हृदय में ध्यान करते हुए कृष्ण को आलिंगन करने में जो सुख है, उसके सामने संसार का सारा सुख तुच्छ हो गया। तमेव परमात्मानं, कृष्ण कौन है?
कुपियों ने कृष्ण को परमात्मा के रूप में स्वीकार किया क्या? परमात्मा के अनुयायी करते हैं, परम आत्मा, आत्मा का ही करते प्रिय, परमात्मा का क्या हो गया था? तमेव परमात्मानं परम प्रिय को स्वीकार करके जरा बुद्ध्यापि संगता, जरा बुद्ध्यापि संगता, जरा बुद्धि मतलब क्या है? उनके जो भौतिक बुद्धि है, जग्गुणमयं देहं, ये गुणों से युक्त देह जो है, सद्यः पखीण बंधना, सारे कर्म के जो बंधन को त्याग कर दिया। क्या गोपियों के बस कर्म बंधन है क्या? ये दोष लोगों को सुखदेव गोस्वामी केवल और केवल जो प्रेमी भक्त होते हैं उन्हीं को गोपियों की महिमा प्राप्त जो पता लगे इसके उन्होंने कवर करके रख दिया। जग गुणमयं देहम, उनको कोई गुणमयन देह नहीं था, गुणमय देह कहां था, लेकिन ऐसा दिखाई पड़ा लोगों को, अन्य वालों, अन्य परिवार वालों को, कि लोगों ने अपना प्राण त्याग कर दिया। प्राण त्याग नहीं किया क्योंकि उनके पास आध्यात्मिक शरीर प्राप्त हुआ। गुणमयं देहम सद्यः पक्षीण बंधना, कर्म बंधन को त्याग कर दिया। लोगों को ठगने के लिए इस प्रकार सुखदेव गोस्वामी बोल रहे हैं, लेकिन गोपियों का जो महिमा है उनको अच्छी तरह से जानना चाहिए, एक साधारण नहीं है। कौन सी गोपियां की बात हो रही है? साधन सिद्ध गोपियां, ऋषिचरी गोपियां, देवचरी गोपियां, उन गोपियों की बात हो रही है। और जैसे सुखदेव गोस्वामी ने दोस्तों को उच्चारण किया तो परीक्षित महाराज ने देखा पीछे कुछ हल्ला हल्ला हो रहा है, हल्ला मतलब लो सोच क्या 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 है, क्या बोल रहे हैं सुखदेव गोस्वामी। तो परीक्षित महाराज को अच्छा ही लग रहा था क्योंकि परीक्षित महाराज सुखदेव गोस्वामी के सामने बहुत सारे श्रोतागण बैठे थे, मायावादी बैठे थे, ब्रह्मवादी बैठे थे, कुछ धर्मनिष्ठा वाले बैठे थे, बहुत प्रकार के लोग बैठे थे। क्या हो क्या रहे, हम जैसे महाविद्वान उनको भी प्राप्त नहीं हुआ भगवान, गोपियों कैसे प्राप्त हो गया? कि शास्त्रों में कहा गया है तमेव विद्वान इति मृत्युमेति, जो भगवान को जानता है वही व्यक्ति भगवान को प्राप्त करता है, ऐसा शास्त्रों में कहा गया है। इतना ही नहीं, तमेव विदित्वा मृत्युमेति नान्यपन्ता विद्यते अनया, कोई और रास्ता तो है कृष्ण को प्राप्त करने का। और भी कहा गया है जब तक भगवान की दिव्यता को नहीं जानते, भगवान ने क्या कहा, जन्म कर्म च मे एवं यो वेति तत्त्वतः त्यक्त्वा देहं पुनर्जन्म नैति मामेति सोऽर्चन। ये गोपियां जो है वो कृष्ण को भगवान के रूप में नहीं जानते थे, कृष्ण को किस रूप में जानते थे, प्रेमी के रूप में जानते थे। ये कैसे हो सकता है, कृष्ण भगवान है करके जानो तभी तो भगवान को प्राप्त करोगे, तभी तो मृतत्व को पार कर सकते हो, ये कहां का न्याय है? ऐसे लोगों के मन में चल रहा था परीक्षित महाराज समझ गए। तो परीक्षित महाराज ने क्या किया, प्रश्न पूछा सुखदेव उनके मन में जो प्रश्न, उनका प्रश्न नहीं था, परीक्षित महाराज को मालूम है गोपियों की दिव्यता के विषय कोई संदेह नहीं है, लेकिन बाकी अन्य लोगों के जो मन में गोपियों के प्रति संदेह है उस संदेह को परीक्षित महाराज ने प्रस्तुत किया ताकि भविष्य में सब लोगों को मालूम पड़े गोपियों की दिव्यता। कृष्णम विदु परम कांतम, गोपियां कृष्ण को किस रूप में जानते थे, परम कांतम मेरा लवर है कृष्ण, उस रूप में जानते थे। न तो ब्रह्मतया मुने, हे सुखदेव गोस्वामी गोपियां जो कृष्ण को भगवान के रूप में, ब्रह्म के, पर ब्रह्म के रूप में नहीं जानते थे। और गुण प्रवाह परमाम, और गुणों के अंतर्गत है, स्त्रियां हैं कभी रोना धोना ये सब गुणों के अंतर्गत,
तासाम गुणदियाम गतम। ऐसा कैसे हो सकता है कि गुणों से मुक्त हो गए? गुण प्रवाहो परमांस तासाम गुणदियाम गतम। गुणों के अंतर जो गोपियां हैं वो गुणों से परे कैसे हो गई? क्योंकि वो कृष्ण को ब्रह्म के रूप में नहीं जानते, हाँ केवल लवर के रूप में जानते, होता है ना बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड होता रहता है जानते हैं। नागर कृष्ण के वो नागर मानते थे। नागर शब्द को अगर बंबई भाषा बोलना टपोरी, नागर करते टपोरी। गोपियां कृष्ण को टपोरी मान देते, मानना क्या तो था कृष्ण भगवान है और जिसने उनको टपोरी माना उनका मुक्ति कैसे हो गया, हमको नहीं हुआ, ऐसा लोग सोच रहे थे। परीक्षित महाराज ने यह प्रश्न सुखदेव गोस्वामी पर, सुखदेव गोस्वामी वायब सा, हाँ क्या बोला तुमने? गुण प्रवाह हो परमांश, गोपियां गुणों के प्रभाव के अंतर्गत है। सुनियो मैं तुमको सब तत्व सुनाता हूं, सुखदेव गोस्वामी तत्व सुनाते हैं। उक्तम पुरस्तादेतत्ते चैतसिद्धिं यतागतः विषन्न परिषेकेशं किमुता दोक्षजाप्रिया। इसका चर्चा हम शाम को करेंगे और प्रणय गीत के 3-4 श्लोक ही हो पाएगा। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 राम।